शहद चटाएं। 1 साल से बड़े बच्चे को 1 चम्मच शहद हनी खिलाने पर फायदा मिलेगा। विक्स लगाएं। बच्चे की छाती पर विक्स लगाने पर भी फायदा मिलता है। लहसुन और शहद खिलाएं। बच्चा अगर 2 साल से बड़ा है तो आराम से चीजों को खा सकता है। आप 1 चम्मच अदरक के रस के साथ शहद को मिलाकर खा सकते हैं। इसके अलावा आप अदरक को उबालकर उसका काढ़ा बनाकर पी सकते हैं।